हाय व्यूअर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज की काव्य संग्रह जिसका शीर्षक है मन पतंग दिल डोर और जिसे पारितोष त्रिपाठी ने लिखा है। तो चलिए सुनते हैं उसकी अगली कविता जिसका शीर्षक है पहला किस। पहला किस वो नहीं होता जो जल्दबाजी में हुआ। पहला किस वो है जिसमें लबों पे छोड़ जाए कोई दुआ। पहला किस वो नहीं जिसमें मन पाक ना हो। पहला किस उसे ना कहो जो अपने आप ना हो। पहला किस वो नहीं जिससे पारा चढ़ जाए। पहला किस वो है जिसमें रंगत और बढ़ जाए। पहला किस वो नहीं जिससे मन बहक जाए। पहला किस वो है जिससे तन महक जाए। पहला किस वो नहीं जो गाल गीले कर जाए। पहला किस वो है जो सपने नीले कर जाए। पहला किस वो नहीं जिसके ख्याल से दिल डर जाए। पहला किस वो है याद करो और आंख भर जाए। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए शुरू करते हैं अब इसकी अगली कविता जिसका शीर्षक है हम तुम हमारी आंखों में बस जाओ। हम तुम्हारी आंखों में बस जाते हैं। चलो कहीं सुनसान में जाकर खूब शोर मचाते हैं। और बहुत हो चुका सांसों का एहसान। तुम दिल बन जाओ हम धड़कन बन जाते हैं। बाबू बच्चा कहती हो तो चलो बचपन में ले जाते हैं। तुम मुन्नी हो जाओ पिंकी हो जाओ गुड़िया हो जाओ हम मिट्टी का खिलौना बन जाते हैं। तुम बुखार का झूठा नाटक करो हम बर्फ वाली पट्टी बन जाते हैं। तुम हमारी आंखों में बस जाओ हम तुम्हारी आंखों में बस जाते हैं। अच्छा लगा नाटक तो और आगे बढ़ाते हैं। इस बार ऐसा करते हैं बुढ़ापे में जाते हैं। तो तुम ख्याल रखने वाली अम्मा बन जाओ हम अखबार पढ़ने वाले पापा बन जाते हैं। तुम दरवाजे पर इंतज़ार करो हम नई पायल लेकर आते हैं। तुम बिटिया की फिक्र करो हम भी आंसू छिपाते हैं। अरे नाटक था तुम तो रो पड़ी मोम सी पिघल रही हो यूं खड़ी खड़ी। आओ मेरी आंखों में बस जाओ हम तुम्हारी आंखों में बस जाते हैं। चलो सुनसान में चलकर खूब शोर मचाते हैं। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस काव्य संग्रह की अगली कविता जिसका शीर्षक है नवजात पौधा। तो चलिए सुनते हैं ये कविता और जानते हैं कि इस कविता में कौन सा भाव छिपा हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तुम्हें निहारता हूँ नाजुक नज़रों से जैसे नवजात पौधा हो। सख्त नज़रों से देखा तो मुरझा ना जाओ। छूता रहता हूँ तुमको हौले से जैसे तुम नई नवेली पेंटिंग हो। सख्त हाथों से छुआ तो औंधे मुंह गिर ना जाओ कैनवास पर। चूमता हूँ तुम्हें बस दूर से जैसे तुम नायाब हीरा हो। जवान की चालाकी कहीं जान ना ले ले मेरी। आवाज़ देता हूँ म्यूट होके जैसे तुम जलती मोमबत्ती हो। आवाज़ की शक्ति से कांप ना जाओ। तुम्हारे आने से महका था वो रास्ता। धीमे पाँव चलता हूँ उन पर कहीं मेरी कोई चाल तुम्हें दूर न कर दे। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए शुरू करते हैं अब इसकी एक और कविता जिसका शीर्षक है वो नदी है। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। मुझ में इस कदर समाती है जैसे नदियाँ समंदर में नहाती हैं। वो मुझसे ऐसे दूर जाती है जैसे गर्मी में नदियाँ सूख जाती हैं। वो मुझ पे ऐसे उमड़ पड़ती है जैसे नदियाँ अपने उफान पे आती हैं। वो जब भी आती है अकेले नहीं आती जैसे नदियाँ मिलकर संगम बनती हैं। देखने वाले कहते हैं वो लहरों को आंखों में लेके घूमती है। मिलती कभी नहीं जेब में समंदर का पता लेके घूमती है। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए शुरू करते हैं अब इसकी एक और कविता जिसका शीर्षक है वो अल्हड़ सी लड़की। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता और जानते हैं कि अल्हड़ सी लड़कियाँ कैसी होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। वो बड़ी उम्र की नादान सी लड़की। वो अक्सर सोए ख्वाब जगाती रहती है। रिश्तों की हर गांठ सुलझाती रहती है। हंसी ओढ़ के आंसू छुपाना उसे आता है। उसने सिखाया अपना वक्त अपनों पे कैसे लुटाया जाता है। कभी वक्त ने नचाया उसे आज वो वक्त को नचाती है। इम्तिहान लेने की कोशिश ना करना तुम्हारे 4 कदम के बदले वो 8 कदम चली आती है। मंदिर सी मूरत है वो दिल उसका कोई धाम है।
पवित्र तो इतनी जितना पवित्र उसका नाम है। हर खुशी को मिले उसके घर का पता, हर अरमान सी लड़की है, वो अल्हड़ मुस्कान सी लड़की है। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसकी एक और कविता जिसका शीर्षक है तुम लिखती हो। तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता। मुझे नहीं आता सच्ची, मेरे भीतर जो तुम हो शायद तुम लिखती हो। प्रेम को शब्द बनाकर, फीलिंग्स को वर्ड्स बनाकर, तकलीफ़ों को अल्फाज बनाकर। हाँ भाई, मुझे पता चल गया तुम ही तो लिखती हो। तुम ही मेरे शब्दों में जान देती हो। तुम ही मेरे तीर को कमान देती हो। हाँ सच्ची, मैं नहीं लिखता, मेरे भीतर तुम हो और तुम ही लिखती हो। इसी भाव के साथ ये कविता भी समाप्त होती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।